Hello, this particular video is on Wildlife Protection Act 1972. So this particular video is very important from ecology and environment point of view, especially from prelims point of view. So first, my name is Anshuman and I passed out of IIT Delhi in Engineering Physics. And last year in 2018, I got All India Rank 356 in Civil Services Examination and got Indian Railway Traffic Service. I also got All India Rank 11th in Indian Forest Service Examination. And for the last three prelims, I have got more than 130 marks. So, ye particular video ko start karte hain on Wildlife Protection Act 1972. So, ye act kaafi jyada important hai from prelims point of view. Aur roughly 2 ya 3 saal mein ek sawal is particular act se related aa hi jata hai. To sabse pehle historical background dekh lete hain. To India was the first nation in the world to make provisions for environmental protection in the constitution. So, Indian constitution mein two articles hain, specifically Article 48A or Article 51AG. Ye dono articles ek DPSP hai aur ek fundamental duty hai aur dono cater karta hai regarding environmental protection. Aur 5th of June 1972 mein ek conference hui thi on the topic of environment aur us conference ka naam tha UN Conference on Human Environment in Stockholm. इसको Stockholm Conference भी कहते हैं और ये 5 जून को हुई थी इसलिए 5 जून को 1974 से World Environment Day मनाया जाता है और after that conference various countries ने ये pledge किया था कि वो various acts लाएंगे by their parliament in order to conserve the environment और उसके बाद India ने भी various acts pass किए हैं like Wildlife Protection Act 1972 Water Prevention and Control of Pollution Act 1974, Forest Conservation Act 1980, Air Prevention and Control of Pollution Act 1981, or Environment Protection Act 1986. So from constitutional point of view, ye jana important hai ki forest or wildlife kis particular list mein aata hai. Ye concurrent list mein aata hai, aur ye sare list hai 7th schedule of the constitution under Article 246. ये फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ पहले स्टेट सब्जेक्ट हुआ करता था और 42nd अमेंडमेंट के बाद इसे कंकरेंट लिस्ट में लाया गया था और जो आर्टिकल 48A है वो डीपीएसपी है दैट इज डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी और वो आर्टिकल कहता है द स्टेट शैल एंडेवर टू प्रोटेक्ट एंड इंप्रूव द एनवायरनमेंट एंड टू सेफगार्ड फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ ऑफ द कंट्री और एक आर्टिकल 51A है दैट इज फंडामेंटल ड्यूटी और यह आर्टिकल कहता है इट शैल बी द ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया टू प्रोटेक्ट एंड इंप्रूव द नेचुरल एनवायरनमेंट इंक्लूडिंग फॉरेस्ट लेक्स रिवर्स वाइल्ड लाइफ एंड टू हैव कंपैशन फॉर लिविंग क्रिएचर्स तो इन दोनों पर्टिकुलर आर्टिकल को 48 और 51 एक डीपीएसपी है और एक फंडामेंटल ड्यूटी है दोनों जो कैटर कर रहा है रिगार्डिंग द प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट लेकिन एग्जैक्ट लैंग्वेज आपको पता होनी चाहिए क्योंकि ये मोल्ड कर दिया जा सकता है ये कह दिया जाएगा कि आर्टिकल 51A में कहा गया है इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट एंड इंप्रूव द एनवायरनमेंट एंड सेफगार्ड फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ ऑफ द कंट्री तो ये कंफ्यूजिंग हो जाएगा तो एग्जैक्ट लैंग्वेज आपको पता होनी चाहिए कि कौन सी लैंग्वेज आर्टिकल 48A डीपीएसपी में है और कौन सी लैंग्वेज 51AG फंडामेंटल ड्यूटी में है तो इस एक्ट से रिलेटेड इंट्रोडक्टरी पार्ट देख लेते हैं एंड दिस इज द फर्स्ट मेजर एक्ट दैट वॉज पास्ड आफ्टर इंडिपेंडेंट इंडिया रिगार्डिंग कंजर्वेशन ऑफ वाइल्ड लाइफ तो जब ये एक्ट पास किया गया था 1972 में पार्लियामेंट के द्वारा उस समय फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ स्टेट सब्जेक्ट हुआ करता था 42nd अमेंडमेंट 1972 के बाद में हुआ है तो ये क्वेश्चन अराइज होता है कि पार्लियामेंट ने इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे लेजिस्लेट कैसे कर लिया तो एक आर्टिकल है आर्टिकल 312 जिसमें राज्यसभा के पास ये पावर होती है इन ऑर्डर टू पास द रिजोल्यूशन to give parliament the power to legislate on state subject और इसी article 312 के द्वारा राज्यसभा ने ये resolution pass किया था और फिर parliament ने इस wildlife के matter पे legislate किया और wildlife protection act 1972 finally parliament के द्वारा pass किया गया और ये act सारे state में लागू होता है बसरते जम्मू एंड कश्मीर में अब चूंकि जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी हो गया तो वहां पे भी लागू होगा और इससे पहले जम्मू एंड कश्मीर ने एक सेपरेट एक्ट इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे पास कर दिया है और इस एक्ट को टाइम टू टाइम अमेंड भी किया गया था 1982 में 1986 में 1991 में 1993 में और 2006 में इस पर्टिकुलर एक्ट को अमेंड किया गया है तो इस एक्ट को लाने का रैशनल क्या था
The reason was simple. There was rapid decline in the number of wild animals like tigers, mainly because of poaching and hunting. और इससे पहले भी एक एक्ट हुआ करता था, उसका नाम था वाइल्ड बर्ड्स एंड एनिमल्स प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1935। ये काफ़ी पुराना एक्ट था और ये रिडंडेंट हो चुका था, इसलिए पार्लियामेंट ने इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे लेजिस्लेट किया एंड वी केम विद द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। फ्रॉम अ मेंस पॉइंट ऑफ व्यू, आपको ये पता होना चाहिए कि इस पर्टिकुलर एक्ट के इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या क्या हैं। तो ये चार इंपॉर्टेंट फीचर्स आपको पता ही होने चाहिए, और अगर मेंस में पर्टिकुलर क्वेश्चन आता है तो ये चार एस्पेक्ट को कवर करना ही होगा। द फर्स्ट इज द हंटिंग एंड ट्रेड ऑफ वाइल्ड एनिमल्स वॉज प्रोहिबिटेड, और वेरियस पनिशमेंट भी हैं डिपेंडिंग ऑन द स्टेटस ऑफ द एनिमल्स, और वेरियस इंस्टीट्यूशंस और बॉडीज भी क्रिएट किए गए हैं इस पर्टिकुलर एक्ट के द्वारा और सब्सिक्वेंट अमेंडमेंट्स के द्वारा। फॉर एग्जाम्पल, नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड लाइफ, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, सेंट्रल जू अथॉरिटी, वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो। इन बॉडीज़ के बारे में डेफिनेटली आने वाले टाइम में देखेंगे इसी पर्टिकुलर वीडियो में कि इन पर्टिकुलर बॉडीज़ का क्या मैंडेट है। और उसके अलावा चार तरह के प्रोटेक्टेड एरिया क्रिएट किए गए हैं इस पर्टिकुलर एक्ट के द्वारा, एंड दे आर नेशनल पार्क्स, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, कंजर्वेशन रिजर्व और कम्युनिटी रिजर्व। ध्यान रखने वाली बात यह है कि बायोस्फीयर रिजर्व्स इस पर्टिकुलर एक्ट के द्वारा कवर नहीं किए गए हैं, और वो किसी भी एक्ट के द्वारा कवर नहीं किए गए हैं, वो मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम जो है यूनेस्को का, उसके तहत कवर किया जाता है और वो इंडिया के किसी एक्ट के तहत कवर नहीं किया जाता है। और इस पर्टिकुलर एक्ट में टोटल 6 स्केड्यूल्स हैं, उसमें वेरियस एनिमल्स आते हैं और वेरियस स्केड्यूल्स को वेरियस लेवल ऑफ प्रोटेक्शन दिया जाता है। जो फर्स्ट स्केड्यूल होता है उसको सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन दिया जाता है, और वैसे ही वैसे धीरे धीरे कम होते जाता है। सेकेंड को थोड़ा कम लेवल ऑफ प्रोटेक्शन दिया जाता है, थर्ड को और भी कम, फोर्थ को और भी कम। तो अगर शेड्यूल 1 एनिमल को मारा जाएगा तो सबसे ज़्यादा पनिशमेंट होगा, शेड्यूल 2 में थोड़ा कम होगा, शेड्यूल 3 में थोड़ा और कम होगा, और डेफिनेटली और इसके अलावा डेफिनेटली देख लेते हैं कि ये जो वेरियस बॉडीज हैं लाइक नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड लाइफ या NTCA या सेंट्रल जू अथॉरिटी या वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो, इनका क्या मैंडेट है, और फिर नेशनल पार्क, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, इनमें क्या डिफरेंस होता है, कंजर्वेशन रिजर्व और कम्युनिटी रिजर्व का क्या डेफिनेशन है, और बायोस्फीयर रिजर्व्स भी देख लेंगे। चूंकि पर्टिकुलरली इस पर्टिकुलर एक्ट के तहत कवर नहीं किया गया है, लेकिन हाँ वो भी रिलेटेड ही कंसेप्ट है, तो उस पर्टिकुलर बायोस्फीयर रिजर्व्स के कंसेप्ट को भी देख लेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। और जो टोटल 6 स्केड्यूल्स हैं उनमें डिफरेंस क्या होता है, फर्स्ट स्केड्यूल में कोई एनिमल है और सेकंड स्केड्यूल में कोई एनिमल है, उनमें डिफरेंस क्या होता है, वर्मीन एनिमल्स क्या होते हैं, तो इन पर्टिकुलर इशू को इस पर्टिकुलर वीडियो में आने वाले टाइम में कवर करूंगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड लाइफ। तो ये जो पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन है, दैट इज चेयर्ड बाय प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री, और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन प्लान बनाए जाते हैं टाइम टू टाइम, और वो इसी पर्टिकुलर बॉडी के द्वारा अप्रूव किया जाता है। और कोई भी नेशनल पार्क है, अगर उसकी बाउंड्री चेंज करनी हो तो उसमें नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड लाइफ का परमिशन मैंडेटरी होता है। और उसके अलावा और एक बॉडी है जो इस पर्टिकुलर एक्ट के तहत कवर होती है, दैट इज नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, एंड इट इज चेयर्ड बाय द एनवायरमेंट मिनिस्टर। यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड लाइफ प्राइम मिनिस्टर के द्वारा चेयर किया जाता है, और नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी एनवायरमेंट मिनिस्टर के द्वारा चेयर किया जाता है। यह पर्टिकुलर बॉडी NTCA, दैट इज नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, इट अप्रूव्स टाइगर कंजर्वेशन प्लान्स, और कोई भी अगर नया टाइगर रिजर्व को क्रिएट करना है तो फाइनल अप्रूवल इसी पर्टिकुलर बॉडी का लिया जाता है। इट ऑल्सो अप्रूव्स एंड कोऑर्डिनेट्स रिसर्च एंड मॉनिटरिंग इंक्लूडिंग टाइगर सेंसस। जो टाइगर सेंसस हर 4 साल में किया जाता है, तो डेफिनेटली वो जो बॉडी है, दैट इज वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, वो फाइनली कंडक्ट करती है, लेकिन डेफिनेटली जो गाइडेंस दिया जाता है या फिर किस लाइंस में किया जाना है, वो जो डिसीजन लिया जाता है वो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के द्वारा ही लिया जाता है। एंड देयर इज वन मोर बॉडी, दैट इज वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो, इट इज द इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी फॉर वाइल्ड लाइफ क्राइम इन इंडिया। और हाल में ही पेंगोलिन का काफ़ी ज़्यादा इलीगल ट्रेड हो रहा था, उसके चक्कर में ये पर्टिकुलर बॉडी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आई थी। और उसके अलावा और एक बॉडी है, दैट इज़ सेंट्रल जू अथॉरिटी, इट इज़ द सेंट्रल एजेंसी फॉर रेगुलेटिंग द स्टैंडर्ड्स ऑफ जूज इन द कंट्री। तो ये पर्टिकुलर बॉडी 1991 अमेंडमेंट के द्वारा लाई गई थी, और ये सारी बॉडीज हमने कवर कर ली। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो चार इंपॉर्टेंट फीचर्स था इस पर्टिकुलर एक्ट का, फर्स्ट डेफिनेटली हंटिंग एंड ट्रेड ऑफ वाइल्ड एनिमल्स वाज प्रोहिबिटेड,
और डेफिनेटली वेरियस बॉडीज हैव बीन क्रिएटेड। तो चार जो इंपॉर्टेंट बॉडीज हैं उनको हमने कवर कर लिया। उसके बाद देखेंगे प्रोटेक्टेड एरियाज के बारे में, उसके बाद देखेंगे वेरियस स्केड्यूल्स में क्या डिफरेंस होता है। तो अब देखते हैं वेरियस प्रोटेक्टेड एरियाज के बारे में। द फर्स्ट इज नेशनल पार्क। नेशनल पार्क जनरली जो होता है वो एक पर्टिकुलर एनिमल से एसोसिएटेड होता है। फॉर एग्जाम्पल टाइगर, लायन, हंगुल, राइनो, और कोई जरूरी नहीं है कि वो कोई एक ही पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट एनिमल से एसोसिएटेड हो। मे बी वो दो पर्टिकुलर एनिमल से एसोसिएटेड हो सकता है, मे बी टाइगर एंड राइनोसोरस। इसका जो साइज होता है वो 0.04 to 3162 स्क्वायर किलोमीटर्स तक वैरी करता है। ये स्मॉलेस्ट साइज का नेशनल पार्क है, ये लार्जेस्ट साइज का नेशनल पार्क है। मैक्सिमम जो साइज होता है नेशनल पार्क का वो 100 to 500 स्क्वायर किलोमीटर्स होता है। और नेशनल पार्क की जो बाउंड्री होती है दे आर सर्कमस्क्राइब्ड बाय लेजिस्लेशन। लेजिस्लेशन के द्वारा क्रिएट की जाती है इनकी बाउंड्री, और इनकी बाउंड्री को अगर चेंज करना है इन दैट पर्टिकुलर केस द परमिशन ऑफ नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड लाइफ इज रिक्वायर्ड। नेशनल पार्क में दो जोन होते हैं, एक होता है कोर जोन और फिर एक होता है बफर जोन। और यहाँ पे जनरली बायोटिक इंटरफेरेंस काफ़ी ही कम होता है, नाम मात्र का होता है, क्योंकि ग्रेजिंग भी अलाउ नहीं होती है नेशनल पार्क में। इवन द ट्राइबल्स लिविंग इन द नेशनल पार्क दे आर नॉट अलाउड टू अलाउ देयर कैटल्स फॉर ग्रेजिंग इन द नेशनल पार्क। और उसके अलावा टूरिज्म जो होता है वो परमिसेबल होता है, डेफिनेटली वो बफर एरिया में ही होता है, लेकिन कोर एरिया में वो अलाउड नहीं होता है। और यहाँ पे रिसर्च और साइंटिफिक मैनेजमेंट लैकिंग होता है। रिसर्च और साइंटिफिक मैनेजमेंट के लिए बायोस्फीयर रिजर्व्स होता है, नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज नहीं होती हैं। और यहाँ पे जीन पूल कंजर्वेशन भी नहीं किया जाता है, जीन पूल कंजर्वेशन बायोस्फीयर रिजर्व्स में ही किया जाता है। और नेशनल पार्क कैन बी नोटिफाइड बाय बोथ सेंट्रल गवर्नमेंट एंड स्टेट गवर्नमेंट, दोनों ही क्रिएट कर सकते हैं, और दोनों ही क्रिएट करने का एक स्पेसिफिक प्रोसीजर एक्ट में मेंशनड है, और फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू वो इंपॉर्टेंट नहीं है। और जैसे मैंने बताया ग्रेजिंग इज नॉट परमिसेबल इन नेशनल पार्क्स। उसके बाद नेक्स्ट प्रोटेक्टेड एरिया दैट इज वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, और दिस इज जनरली स्पीसीज ओरिएंटेड। और जो स्मॉलर स्पीसीज होते हैं लाइक पीचर प्लांट, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, इनसे एसोसिएटेड वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं। और इनका साइज भी वैरी करता है फ्रॉम 0.61 to 7818 स्क्वायर किलोमीटर। ये स्मॉलेस्ट साइज का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, लार्जेस्ट साइज का है। मैक्सिमम जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं उनका जो कॉमन साइज होता है डैट इज 100 to 500 स्क्वायर किलोमीटर्स। और इनके बाउंड्रीज सैक्रोसेंट नहीं होते हैं, और ये लेजिस्लेशन के द्वारा डिसाइड नहीं होता है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की बाउंड्री क्या होगी। वो रफली इस तरीके से डिसाइड कर लिया जाता है कि इस तालाब से लेके उस गाँव तक जो एरिया है वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होगा। तो एक परफेक्ट डिमार्केशन या परफेक्ट बाउंड्री नहीं होती है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की। और यहाँ पे लिमिटेड बायोटिक इंटरफेरेंस होता है, ट्राइबल्स भी अलाउड होते हैं वहाँ पे ग्रेजिंग के लिए, और वहाँ पे टूरिज्म भी पॉसिबल होता है, टूरिज्म अलाउड होता है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में कोई कोर एरिया और बफर एरिया का कंसेप्ट नहीं होता है। यहाँ पे रिसर्च और साइंटिफिक मैनेजमेंट भी नहीं होता है, वो केवल बायोस्फीयर रिजर्व में होता है। और यहाँ पे जीन पूल कंजर्वेशन भी नहीं किया जाता है, वो केवल बायोस्फीयर रिजर्व में किया जाता है। और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज को नोटिफाई दोनों के द्वारा किया जा सकता है, दैट इज सेंट्रल गवर्नमेंट एंड स्टेट गवर्नमेंट। उसके बाद द नेक्स्ट इज बायोस्फीयर रिजर्व। और बायोस्फीयर रिजर्व में हम होल इकोसिस्टम को कंजर्व करते हैं, इसमें वेरियस नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आते हैं। और इनका साइज 5000 स्क्वायर किलोमीटर से बड़ा होता है, और देयर बाउंड्रीज आर ऑल्सो सर्कमस्क्राइब्ड बाय लेजिस्लेशन लाइक दैट ऑफ नेशनल पार्क्स। और एक्सेप्ट बफर जोन देयर इज नो बायोटिक इंटरफेरेंस। और उसके अलावा यहाँ पे टूरिज्म जनरली पॉसिबल नहीं होता है, कुछ कुछ एरिया में पॉसिबल होता है, स्पेशली अगर किसी बायोस्फीयर रिजर्व में कोई नेशनल पार्क या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जहाँ पे टूरिज्म अलाउड है, तो इन दैट पर्टिकुलर केस बायोस्फीयर रिजर्व में भी टूरिज्म अलाउ होता है, लेकिन नॉर्मली ये अलाउड नहीं होता है। और रिसर्च और साइंटिफिक मैनेजमेंट यहाँ पे होता है, जीन पूल कंजर्वेशन होता है। और ये नोट करने वाली बात जो मैं पहले बता चुका हूँ दैट बायोस्फीयर रिजर्व्स आर नॉट कवर्ड अंडर द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ना ही ये बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन एक्ट के तहत कवर होता है, ये किसी भी एक्ट के तहत कवर नहीं होता है। द थर्ड प्रोटेक्टेड एरिया इज कंजर्वेशन रिजर्व। और कंजर्वेशन रिजर्व को ऑलरेडी एग्जिस्टिंग नेशनल पार्क या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अराउंड क्रिएट किया जाता है, ये गवर्नमेंट के लैंड पे क्रिएट किया जाता है। और जनरली ऐसा पाया जाता है कि जो गवर्नमेंट लैंड है अराउंड द नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज वहाँ पे काफ़ी लोकल कम्युनिटी रहते हैं, तो उनको भी कंसल्ट किया जाता है बिफोर क्रिएशन ऑफ कंजर्वेशन रिजर्व।
तो कंजर्वेशन रिजर्व गवर्नमेंट लैंड पे क्रिएट किया जाता है, एंड द सेकेंड इज हियर कम्युनिटी रिजर्व, इनको कम्युनिटी या फिर प्राइवेट लैंड पे क्रिएट किया जाता है, और उसके बाद एक कम्युनिटी मैनेजमेंट कमिटी बनाई जाती है एंड इट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर एडमिनिस्टरिंग द कम्युनिटी रिजर्व्स। और ये जो लैंड जो प्राइवेट लैंड है यहाँ पे ओनरशिप चेंज नहीं होती है, ये प्राइवेट लैंड के जो ओनर है ओनर वही रहेंगे, बस केवल एक कमिटी बनती है जिनका काम होता है एडमिनिस्टर करना द होल कम्युनिटी रिजर्व। तो ये चारों प्रोटेक्टेड एरिया को हमने कवर कर लिया है। अब देख लेते हैं जो वेरियस स्केड्यूल्स हैं अंडर द एक्ट। तो स्केड्यूल 1, स्केड्यूल 2, 3, 4, 5, 6, इनमें डिफरेंस क्या है तो उसको हम यहाँ पे कवर कर लेते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं स्केड्यूल 1 के बारे में। इट इज़ गिवन हाईएस्ट प्रायोरिटी इन कंजर्वेशन, और स्केड्यूल 1 एनिमल को सिर्फ दो कंडीशन में ही मारा जा सकता है। फर्स्ट, इफ इट हैज़ बिकम थ्रेट टू ह्यूमन लाइफ, एंड द सेकेंड इज इफ इट इज़ डिजीज और डिसेबल्ड बियॉन्ड रिकवरी। अगर कोई बीमारी फैल गई है और जिससे ये लगता है कि वो बीमारी और भी डिफरेंट एनिमल्स में फैल सकती है, तो उस पर्टिकुलर कंडीशन में स्केड्यूल 1 एनिमल को मारा जा सकता है। और फॉर एग्जांपल टाइगर भी एक स्केड्यूल 1 एनिमल है, और वो अगर मैन ईटर बन जाता है, इफ़ इट बिकम्स थ्रेट टू ह्यूमन लाइफ, देन इन दैट पर्टिकुलर कंडीशन द टाइगर कैन बी किल्ड। जो फाइनल परमिशन दिया जाता है इन ऑर्डर टू किल द टाइगर, दैट इज गिवन बाय चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन ऑफ द स्टेट। और स्केड्यूल 1 एनिमल को वर्मिन एनिमल डिक्लेयर नहीं किया जा सकता है। वर्मिन एनिमल होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो कुछ एनिमल्स को वर्मिन एनिमल डिक्लेयर कर सकते हैं, और जब सेंट्रल गवर्नमेंट किसी एनिमल को वर्मिन डिक्लेयर करता है तो वो स्पेसिफाइड पीरियड और स्पेसिफाइड टाइम के लिए करता है। उस टाइम और उस एरिया में उस पर्टिकुलर एनिमल जिसको वर्मिन डिक्लेयर किया गया है उसको मारा जा सकता है, और इन दैट पर्टिकुलर केस कोई भी पनिशमेंट नहीं होगा। तो स्केड्यूल 1 एनिमल को वर्मिन कभी भी किसी भी कंडीशन में डिक्लेयर नहीं किया जा सकता है। एंड उसके अलावा फिर स्केड्यूल 2 में दो पार्ट्स हैं, डैट इज पार्ट 1 एंड पार्ट 2। हल्का सा डिफरेंस है कि एक में वर्मिन डिक्लेयर किया जा सकता है, एक में वर्मिन डिक्लेयर नहीं किया जा सकता है। तो स्केड्यूल 2 को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है एज कम्पेयर टू स्केड्यूल 3 एंड स्केड्यूल 4 एनिमल्स, और इनको भी जो मारा जा सकता है वो दो नहीं बल्कि तीन कंडीशन में मारा जा सकता है। पहला दो कंडीशन तो सेम है, इफ़ इट हैज़ बिकम अ थ्रेट टू ह्यूमन लाइफ। सेकेंड, इट कैन ऑल्सो बी किल्ड इफ इट इज डिजीज्ड और डिसेबल्ड बियॉन्ड रिकवरी। और थर्ड कंडीशन है इफ इट हैज बिकम थ्रेट टू ह्यूमन प्रॉपर्टी। तो स्केड्यूल 1 एनिमल को अगर वो थ्रेट टू ह्यूमन प्रॉपर्टी बन जाते हैं तो उस पर्टिकुलर कंडीशन में नहीं मारा जा सकता है, लेकिन स्केड्यूल 2 एनिमल को थ्रेट टू ह्यूमन प्रॉपर्टी के केस में भी मारा जा सकता है। बाय प्रॉपर्टी आई मीन कोई पर्टिकुलर एग्रीकल्चरल लैंड है और कोई हर्बीवोर फॉरेस्ट से निकल के उस एग्रीकल्चरल लैंड को डिस्ट्रॉय कर देता है, तो उस पर्टिकुलर कंडीशन में अगर कोई फार्मर है उनके क्रॉप्स को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, तो अगर काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो चुका है तो स्केड्यूल 2 एनिमल को मारा जा सकता है, बिकॉज दैट स्केड्यूल 2 एनिमल हैज़ बिकम थ्रेट टू ह्यूमन प्रॉपर्टी। तो स्केड्यूल 1 एनिमल को दो कंडीशन में मारा जा सकता है, और स्केड्यूल 2 एनिमल को तीन कंडीशन में मारा जा सकता है। एक जो एक्स्ट्रा कंडीशन है दैट इज इफ इट हैज़ बिकम अ थ्रेट टू ह्यूमन प्रॉपर्टी। और स्केड्यूल 2 में दो पार्ट आ जाते हैं, पार्ट 1 पार्ट 2। जो पार्ट 1 एनिमल है उनको डिक्लेयर किया जा सकता है एज वर्मिन एनिमल, लेकिन जो स्केड्यूल 2 पार्ट 2 में है उनको वर्मिन डिक्लेयर नहीं किया जा सकता है। बस स्केड्यूल 2 के पार्ट 1 और पार्ट 2 में यही डिफरेंस है, पार्ट 1 में वर्मिन डिक्लेयर किया जा सकता है और पार्ट 2 में वर्मिन डिक्लेयर नहीं किया जा सकता है। द नेक्स्ट स्केड्यूल इज स्केड्यूल 3, और इनको हायर प्रायोरिटी मिलती है एज कम्पेयर टू स्केड्यूल 4 एनिमल्स, और डेफिनेटली इनको मारा जा सकता है इफ इट हैज बिकम अ थ्रेट टू ह्यूमन लाइफ, इफ इट हैज बिकम अ थ्रेट टू ह्यूमन प्रॉपर्टी, इट कैन ऑल्सो बी किल्ड इफ इट इज डिजीज्ड और डिसेबल्ड बियॉन्ड रिकवरी। और स्केड्यूल 3 एनिमल को वर्मिन डिक्लेयर किया जा सकता है। और स्केड्यूल 3 और स्केड्यूल 4 एनिमल में लैंग्वेज वाइज कोई डिफरेंस नहीं है, क्योंकि स्केड्यूल 3 और स्केड्यूल 4 एनिमल को तीनों कंडीशन में मारा जा सकता है, इफ इट हैज बिकम अ थ्रेट टू ह्यूमन लाइफ, इफ इट हैज बिकम अ थ्रेट टू ह्यूमन प्रॉपर्टी, और इट इज़ डिजीज्ड और डिसेबल्ड बियॉन्ड रिकवरी। और इन दोनों स्केड्यूल एनिमल्स को वर्मिन भी डिक्लेयर किया जा सकता है। द नेक्स्ट इज स्केड्यूल 5 एनिमल। स्केड्यूल 5 एनिमल में ऑलरेडी चार एनिमल्स ऑलरेडी इंक्लूड किए गए हैं, दैट इज माइस, रैट, कॉमन क्रो और फ्लाइंग फॉक्स। फ्लाइंग फॉक्स इज अ काइंड ऑफ बैट, और इन ये ऑलरेडी वर्मिन है, इनको मारा जा सकता है और कोई भी पनिशमेंट नहीं है। और द नेक्स्ट इज स्केड्यूल 6। इनमें प्लांट्स आते हैं, और इनमें जो भी प्लांट्स आते हैं उनका कल्टीवेशन, कलेक्शन, एक्सट्रैक्शन,
ट्रेड बैन है। तो इनमें जो जो टोटल 6 प्लांट्स आते हैं, दैट इज रेड वांडा, ब्लू वांडा, कुथ, पीचर प्लांट, बेडोम स्काई कैट एंड लेडीज स्लीपर ऑर्चिड। तो इन 6 प्लांट्स को ना ही कल्टिवेट किया जा सकता है, ना ही कलेक्ट किया जा सकता है और ना ही ट्रेड किया जा सकता है, और पर्टिकुलर पनिशमेंट भी है अगर ऐसा किया जाता है तो। इसके अलावा और एक कंसेप्ट है, दैट इज वर्मिन एनिमल्स। जो सेक्शन 62 है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का, वो पावर देता है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ एनिमल को वर्मिन डिक्लेयर कर सकती है, एक्सेप्ट स्कीड्यूल 1 एंड स्कीड्यूल 2 पार्ट 2 एनिमल्स। और जब भी सेंट्रल गवर्नमेंट वर्मिन डिक्लेयर करती है तो वो सर्टेन एरिया और सर्टेन टाइम के लिए करती है, और उस पर्टिकुलर एरिया और टाइम में उन एनिमल्स को मारा जा सकता है विदाउट एनी पनिशमेंट। तो हमने प्रोटेक्टेड एरिया को भी कवर कर लिया और वेरियस स्कीड्यूल्स को भी कवर कर लिया और वर्मिन एनिमल्स का कंसेप्ट को भी देख लिया। और इसके अलावा जो वेरियस स्कीड्यूल्स में एनिमल्स हैं वो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखना ज़्यादा जरूरी नहीं है, लेकिन स्कीड्यूल 1 में कौन कौन मैमल्स हैं वो आपको पता होना चाहिए। तो डेफिनेटली लिस्ट में टोटल 43 एनिमल्स हैं। तो उनमें जो इम्पोर्टेंट है वो हम देख लेते हैं। वन इज ब्लैक बक, जो पर्टिकुलर सलमान खान का केस था, और ब्लैक बक एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। उसके अलावा चीता 2 इंडिया में एक्सटिंक्ट हो चुका है लेकिन वो स्कीड्यूल 1 एनिमल है। क्लाउडेड लेपर्ड जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पाया जाता है, वो भी स्कीड्यूल 1 एनिमल है। और डेफिनेटली बहुत सारे एनिमल्स हैं लेकिन जो इंपॉर्टेंट है मैं उनको हाईलाइट कर दिया हूँ कि आपके वो दिमाग में रहे कि ये सारे एनिमल्स स्कीड्यूल 1 में आते हैं। और डुगोंग जो बे ऑफ बंगाल में मिलता है, और ये अंडमान एंड निकोबार का स्टेट एनिमल है, और ये गल्फ ऑफ मन्नार नियर तमिलनाडु में भी मिलता है, ये एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। इसको सी काओ भी कहते हैं। उसके अलावा गैंजेटिक डॉल्फिन, ये भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है, और ये गंगा रिवर में मिलता है, एंड दे आर ब्लाइंड बाय कैरेक्टरिस्टिक्स। उसके अलावा गोल्डन लंगूर भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है, ये असम में मिलता है और वहाँ इंडेमिक है, मेनली मानस नेशनल पार्क में मिलता है। उसके अलावा हिस्पिड हेयर, ये भी असम में मिलता है मानस नेशनल पार्क में, और ये भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। हुलॉक गिबन, ये भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है, एंड दिस इज द ओनली एप स्पीसीज विच इज़ फाउंड इन इंडिया। ये पर्टिकुलर फैक्ट को यूपीएससी ने अभी तक कवर नहीं किया है, मे बी इन द कमिंग टाइम्स इस पर एक सवाल आ सकता है। इंडियन एलिफेंट भी स्कीड्यूल 1 एनिमल है, इंडियन लाइन भी स्कीड्यूल 1 एनिमल है, इंडियन वाइल्ड एस जो लिटिल रैन ऑफ कच्छ में पाया जाता है गुजरात में, वो भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। कश्मीर स्टैग जिसको हंगुल कहते हैं, इट इज़ नॉट अ स्पीसीज ऑफ डियर, ये भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। लियोपर्ड भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। रेड पांडा जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में मिलता है, वो भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। लाइन टेल्ड मकैक, ये भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है, ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में मिलता है इन द स्टेट्स ऑफ कर्नाटक, तमिलनाडु एंड केरल। स्लेंडर लोरिस, ये भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है, ये आंध्र प्रदेश में मिलता है। मालाबार सिवेट, ये भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। उसके अलावा पैंगुलिन हाल फिलहाल में न्यूज़ में था बिकॉज ऑफ इलीगल ट्रेड, ये भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। पिग्मी हॉग, ये भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है, ये असम में मिलता है और मेनली मानस नेशनल पार्क में। राइनोसोरस जो असम में मिलता है मेनली इन काजीरंगा नेशनल पार्क, ये भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। और उसके अलावा स्वैम डियर, ये भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। टाइगर भी एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है। तो डेफिनेटली एक बार प्रीवियस ईयर में प्रीलिम्स में एक सवाल आया था कि अगर किसी एनिमल को स्कीड्यूल 1 में रखा गया है तो उसका क्या मतलब होता है। तो एक पर्टिकुलर ऑप्शन था कि उसका वही स्टेटस होगा जो टाइगर का होगा। तो आपको पता है स्कीड्यूल 1 एनिमल क्या होता है और उनमें क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है कि उनको किस कंडीशन में मारा जा सकता है, टाइगर एक स्कीड्यूल 1 एनिमल है कि नहीं। तो डेफिनेटली वो एक ईजी गोइंग सवाल था। तो डेफिनेटली विथ दिस मच नॉलेज अबाउट द वेरियस बॉडीज अंडर द एक्ट एंड द वेरियस प्रोटेक्टेड एरियाज एंड द वेरियस स्कीड्यूल्स अंडर द एक्ट, तो कोई भी अगर सवाल वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट से रिलेटेड आएगा तो डेफिनेटली आप प्रीलिम्स में सॉल्व कर पाओगे। और डेफिनेटली फ्रॉम कंसेप्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि नेशनल पार्क, बायोस्फीयर रिजर्व और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, इनमें डिफरेंस क्या है ये पता होना चाहिए, और वेरियस स्कीड्यूल्स में भी डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। सो दिस इज द एंड ऑफ द वीडियो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।